अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैरियत से होंगे। माशाल्लाह से तकरीबन 120 बकरी हैं टेढ़ी माशाल्लाह से। इसमें सोने वाली भी हैं, बच्चों वाली भी हैं और बगैर बच्चों वाली भी है। और जिस भाई को भी चाहिए आप जितना जल्दी आओगे माशाल्लाह से गोट फार्मिंग के लिए टेढ़ी बकरियाँ अल्हम्दुलिल्लाह स्टॉक है। हर वैरायटी का जानवर हमारे पास मौजूद है। और जिस टाइम भी आप आना चाहते हो डेरा गाजी खान में इंशाल्लाह से रेट भी सस्ता और चीज़ भी अच्छी माशाल्लाह से आपको मिल जाएगी। अगर सारी बकरियां चाहिए आपको तकरीबन 15-15 के हिसाब से मिल जाएंगी, क्योंकि बड़ी बकरियां इनमें गोश्त भी 15-18 किलो एक के अंदर गोश्त है। और किसी का 13 किलो है, किसी का 20 किलो है, कोई 25 किलो गोश्त वाली भी हैं इसमें, कोई ज़्यादातर सोने वाली है। और इसमें माशाल्लाह से ज़बरदस्त वैरायटी है। 3-3 बच्चे 2-2 बच्चे देती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और दूध भी ज़्यादा देती हैं। और गोट फार्मिंग में आपको इन चीज़ों का अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा भी ज़्यादा मिलेगा। सारी खड़े कानों वाली असल टेढ़ी और ओरिजिनल ब्रीड है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर जिस भाई को भी चाहिए और जो भी भाई पहले कांटेक्ट करेगा इंशाल्लाह से उसको देंगे। और ब्रीडर भी है, ये एक बरबरा ये है, एक दूसरा भी ले आते हैं। ये देख सकते हैं माशाल्लाह से। और माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा तादाद में हमारे यहाँ जानवर होते हैं और रेंज भी सस्ती और चीज़ भी अच्छी है। अगर इसमें छोटी लोग है 13.5 में मिलेंगी, अगर बड़ी लोग है इस तरह समझे आपको 15 में, और सारी अगर लोग है तकरीबन 14.5 के राउंड बाउंड इंशाल्लाह से आपको दे देंगे। और रेट भी सस्ता और चीज़ भी अच्छी माशाल्लाह से। इन टेढ़ी का छनकार भी आप देखें पूरे पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में ये टेढ़ी बकरियां गोश्त के लिए और गोट फार्मिंग के लिए। इनके अगर बच्चे कुछ ईद पे खस्सी करके सेल परचेज़ करें, बाकी कसाई के लिए पूरे पाकिस्तान में सेल परचेज़ इनकी चलती है हर टाइम 24 घंटे। और 5 महीने कुछ दिन में ये बच्चे देती हैं और तकरीबन 20 दिन बाद ये टेढ़ी बकरी क्रॉस हो जाती है। और साल में 2 मरतबा माशाल्लाह बच्चे देती है और 2-2 3-3। और फार्म में जितना ज़्यादा बकरियां आप रखोगे ना अल्हम्दुलिल्लाह आपको उतना ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और माशाल्लाह से ये आप देख सकते हैं एक से बढ़कर एक टेढ़ी है। और हर वैरायटी का जानवर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास पड़ा हुआ है। आज 26 तारीख 2019 और 11वां महीना है। और ये आपके सामने माशाल्लाह से टेढ़ी गोट्स हैं। और जितना जल्दी आप रब्ता करोगे और उतना जल्दी आपको टेढ़ी बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह मिलेंगी। और टेढ़ी के नखरे भी अलग होते हैं। आप इसको सूखे कख भी खिलाओगे ना वो खाएंगी। जो चीज़ खिलाओगे सब्ज़ घास जैसे कोई भी चीज़ अगर आप खिलाओगे ना इन टेढ़ी बकरियों को अल्हम्दुलिल्लाह वो खाती हैं और कम खर्चा और ज़्यादा प्रॉफिट देती हैं टेढ़ी बकरियाँ। ये बड़ा नस्ल बरबरी नस्ल सब के क्रॉस हैं। और ये आप देख सकते हैं जैसे बच्चे इनके आ रहे हैं बिल्कुल शेर की तरह। और कलर इनके कान देखें ना ऐसे चौके से हैं माशाल्लाह से। और छत पे घर में आप कहीं पे भी रख सकते हो टेढ़ी बकरियां। और टेढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह आपको फ़ायदेमंद भी बहुत ज़्यादा है। और जिस टाइम बेचो उसी टाइम बिकती हैं टेढ़ी बरबरी इसमें। और बड़ा नस्ल है, जर्सी नस्ल है, हर वैरायटी चीनी नस्ल है टेढ़ी। और इसमें इतनी वैरायटियाँ होती हैं माशाल्लाह खूबसूरती कि दिल खुश हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे YouTube चैनल को आप सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दोस्तों के साथ हमारी वीडियो को ज़रूर शेयर किया करें। और अच्छी वीडियो और अच्छी मालूमात देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे काफ़ी सारे दोस्त हैं हमारी वीडियो को आगे भी शेयर करते हैं। YouTube की वीडियो सेव करके फेसबुकों पे कोई लगाते हैं, कोई व्हाट्सएप पे शेयर करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इतने हमारे दोस्त हैं और पूरी दुनिया में लोग देखते हैं माशाल्लाह दिलचस्पी से। और लोग बहुत ही दिलचस्पी से ये जो है ना इन चीज़ों का अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रहे हैं। और आप भी दिल खोल के ये काम करें। और जितनी ज़्यादा बकरियां आप रखोगे अल्हम्दुलिल्लाह आपको उतना ज़्यादा इन चीज़ों में फ़ायदा मिलेगा। और इंशाल्लाह आप हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और बरबरा ब्रीडर भी आ गया, वो अभी आपको मैं दिखाता हूँ। ये छोड़ है। और ये आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह टेढ़ी और ये बकरी है ये इसका पेड़ आप देखें ना सोने वाली है। और बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह 3-3 देती है। और कितने कर आया। और ये देखें आप इधर नाल कर आया सारा। और अल्हम्दुलिल्लाह जितना ज़्यादा जानवर खरीदना चाहते हो ना आप हैं। और इंशाल्लाह से सस्ती और अच्छी चीज़ें इंशाल्लाह से आपको मिलेंगी। कहीं करना कर सारा जुलाने छोटे चीज़ों के सुई देती है इधर और राजनपुरी का स्टॉक खड़ा हुआ 150-200 वो भी बकरियां खड़ी हुई हैं। और ये देखें ये वाला
और अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त किस्म की टेडियाँ सारी खड़े कानों में ऊपर, और जिसके भी कान देखो ना ऊपर कानों में, और ज़बरदस्त किस्म की बकरी है। और ये देखे ना माशाल्लाह से इसमें हर वैरायटी मौजूद है, बर्बरी टेडी और चीनी टेडी, लाल टेडी और लाल बर्बरी, और जिस नस्ल के भी आपको टेडी चाहिए ना अल्हम्दुलिल्लाह आप आए, और रेट भी सस्ता और चीज़ भी अच्छी अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह और इसके गोश्त देखे ना इतना कितना होगा, जिंदा तकरीबन 35 किलो की है, गोश्त इसमें तकरीबन 20 किलो निकल आएगा। और ये आप देख रहे हैं इनकी पट्टे भी आप तैयार करके सेल परचेज पॉइंट कर सकते हैं। और ये देखें माशाल्लाह से हर वैरायटी का जानवर होता है अल्हम्दुलिल्लाह, और बर्फी है ये बच्चे हैं माशाल्लाह से। और जिस टाइम भी अगर आप आना चाहते हो ना खरीदने के लिए, आपको इंशाल्लाह से हर टाइम मिल जाएंगी ना टोर यार। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें होती हैं, और रेट में भी अल्हम्दुलिल्लाह सस्ती होती है। और ये देखें ना पीछे अजड़ खड़े हुए हैं बकरियों के, और कीमतों में भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल मुनासिब होती हैं। और पूरे पाकिस्तान से अल्हम्दुलिल्लाह मेहमान आते हैं बकरियां खरीदने के लिए। आप भी हैं और आपको भी अच्छी चीज़ें और बिल्कुल मुनासिब प्राइस में इंशाल्लाह से आपको मिलेंगी। ये नाल का है चलाइए आप, जिससे बाहर छोड़ दें ऑटोमेटिक चार फिर खा पी के फिर वापस आ जाते हैं, बहुत खुश होती हैं ये सारी बकरियाँ माशाल्लाह। बड़ा अच्छा माल है, माशाल्लाह बच्चे भी ज़्यादा रहने ना और फायदेमंदी ज़्यादा है। अच्छे भी भाव हैं। अरबी नाम कोएस तलाता बदूरा तलैन बदूरा माफी मुश्किल हदा फायदा कतीर माफी खसारा चाचा। बच्चे भी माशाल्लाह से ज्यादा और फार्मिंग में माशाल्लाह से बहुत फायदेमंद है। चाचा अमीन हुक के अलाई में हैं इन्हें टोर यार एक दफा बोला। और माशाल्लाह से ये पीछे पूरा स्टॉक आप देख सकते हैं बकरियों का, और इसी तरह के रेवड़ होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप 100 200 150 जानवर चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह स्टॉक आपको मिल जाएंगे हर टाइम। आपको पाकिस्तान के किसी भी कोने में इतने जानवर नहीं मिलेंगे जो हमारे यहाँ जो पाए जाते हैं। टेडी, राजनपुरी, अबलग, बीतल और मुख्तलिफ नस्लें होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हर नस्ल के जानवर होते हैं। और जिस टाइम भी आओगे और इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना है। मज़ीद अच्छी वीडियो देखें। मोहम्मद साबिर, गोड फार्म, डेरा गाजी खान। ये देखें माशाल्लाह से ये होते हैं शौक।